गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। इन यस्टरडेज लेक्चर, इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड द फॉर्मूलाज ऑफ रेशियो एनालिसिस। वी हैव डिस्कस्ड द सिक्स बैलेंस शीट रेशियोज, फॉर्मूलाज ऑफ सिक्स बैलेंस शीट रेशियोज यस्टरडे। टुडे वी विल बी डूइंग द सम्स बेस्ड ऑन दोज रेशियोज। So let us start now with the first question. The following are the relevant extracts from the balance sheet of X Limited as on 30th June 2017. Compute the capital gearing ratio. Now, as yesterday I explained you, capital gearing ratio shows the relationship between fixed income and non-fixed income bearing securities. So we will see now that what is the relationship between fixed and non-fixed income bearing securities. As yesterday also I told you, gearing is the process of increasing the equity shareholders' return through the use of debts. Means gearing is to increase the equity shareholders' returns through the use of debts, through the use of borrowed fund, through the use of loan fund. How can we increase the profits made by the equity shareholders? They are the real owners of the company. To increase their profit by making use of the borrowed fund, we understand the capital gearing ratio. So here, what is the formula? First, let us see. The formula is borrowed fund, which is fixed income bearing, plus one more is a fixed income bearing, that is preference share capital, divide by non-fixed income bearing, which we say equity share capital, plus reserves. Equity shareholders have a right not only on the capital of the business, but also on the profits. Reserves made by the company, profits earned by the company are reserves. So borrowed fund plus preference share capital divide by equity share capital plus reserves. So what do we, which borrowed fund we have in the question? Let us just discuss the question now. We have 8,000 equity shares of rupees 10 each, that is 80,000. This is equity capital. Then we have 9% preference share capital of 100 each, 1,50,000. Security premium 10,000 and capital reserve 16,000. Both are the reserves, both are the profits, and 10% debentures are the debts or the borrowed fund. 10% debentures are the borrowed fund, or you can call it own loan fund or old fund. So the formula, in the formula, borrowed fund is equal to how much? Borrowed fund, like for your right, borrowed fund spelling, borrowed fund equal to 10% debentures. And preference share capital and equity share capital plus reserves is given. Reserves is equal to, what reserves are there in the question?
securities premium plus capital reserves. So now let us start with the formula. Substitute borrowed fund में 10% debenture है, उसका amount कितना है 50,000 and then preference share capital चाहिए. Both borrowed fund और preference share capital में fixed rate of income मिलता है. Preference share capital is 150,000 divide by equity share capital is 80,000 and reserves कितना है 10,000 security premium and 16,000 capital reserve. दोनों को add करेंगे तो it will be 20. Your I can write here कि security premium 10,000 and capital reserve 16,000. So now just add and write 50,000 plus 150,000 is 2,00,000. 80,000 plus 10 is 90. Plus 16 is 1,06,000. Just divide and see what answer you get. Just divide and see what answer you are getting. 2,00,000 divide by 1,06,000. You get 1.88 या 886 आ रहे. तो इसको हमें दो डिजिट में अगर करना है, 6 मतलब मोर देन 5 मींस एक डेसिमल इंक्रीज करेंगे इस 2-1. सो इस 2-1 इज अ प्योर रेशियो बिकॉज कैपिटल गियरिंग रेशियो इज अ प्योर रेशियो. हमने दिखा दिया दैट व्हाट इज द गियरिंग, इट इज 1.89:1. सो विद this question is done. We have found the capital gearing ratio. Now let us go to the next question. Calculate current ratio, acid test, which is also called as quick ratio. Acid test ratio is also called as quick ratio and is also called as liquid ratio. Current ratio find करना है, quick ratio find करना है and we have to find stock to working capital ratio. Now what is given in the question? Stock is given 2,00,000. Trade receivable मतलब bills receivable या debtors is given 1,20,000. Cash balance is given 1,80,000. Creditors is given 80,000. Bills payable is given 1,20,000. Outstanding expenses is given 40,000. Short-term loans is given 60,000 and bank overdraft is given 50,000. First, what we have to find out is current ratio. Current ratio gives us the short-term solvency of the business. Business ka short-term period kaisa hai. Iske liye hame do cheez chahiye, that is current asset divide by formula क्या है current ratio का, current asset divide by current liabilities. Current asset divide by current liabilities. So now current asset divide by current liabilities we want. So हम क्या करेंगे, now what we will do is we will find out the current asset and current liabilities. तो यहाँ पे तो हम लोग जस्ट देखते हैं what all are the current assets. Let us see current asset में क्या क्या आएगा in the question. Stock is a current asset. So stock plus trade receivable मतलब debtor is a current asset.
सो ट्रेड रिसीवेबल्स भी लिख लिया। फिर क्या है, कैश बैलेंस असेट है, करंट असेट है, कुछ समय के लिए कैश आज है विद अस तो कल नहीं है, तो दिस मनी करंट असेट्स आर गिवन। सो करंट असेट का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते, स्टॉक इज इक्वल टू 2 लाख, ट्रेड रिसीवेबल इज 1,20,000, कैश बैलेंस इज 1,80,000। ये सबको ऐड करो, यू विल गेट द करंट असेट। हाउ मच इज द करंट असेट, ऐड करो 2,03,20,000, 4,05,00,000। तो ये कितना हो गया, दिस हैज बिकम 5 लाख। सो करंट असेट इज 5 लाख, करंट असेट इज 5 लाख। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द करंट लाइबिलिटीज। करंट लाइबिलिटीज कितना है क्वेश्चन में, सो करंट लाइबिलिटीज में क्रेडिटर्स आ जाता है, हमारे सप्लायर्स, देन वी हैव द बिल्स पेएबल। सो बिल्स पेएबल इज अ करंट लाइबिलिटी। देन वी हैव आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस इट इज ऑल्सो अ करंट लाइबिलिटी। फिर वी हैव शॉर्ट टर्म लोन्स, दिस इज ऑल्सो अ करंट लाइबिलिटी। शॉर्ट टर्म लोन्स के बाद वी हैव बैंक ओवर ड्राफ्ट। सो बैंक ओवर ड्राफ्ट इज ऑल्सो अ करंट लाइबिलिटी। सो करंट लाइबिलिटी मिल गया, अब इसको सब्स्टिट्यूट करते अमाउंट से। सो हमारा क्रेडिटर का अमाउंट कितना है, इट इज 80,000। फिर हाउ मच इज बिल्स पेएबल, इट इज 1,20,000। फिर हाउ मच इज आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, इट इज 40,000। फिर हाउ मच इज शॉर्ट टर्म लोन्स, इट इज 60,000। फिर हाउ मच इज बैंक ओवरड्राफ्ट, इट इज 50,000। नाउ ऐड ऑल ऑफ दिस, सबको ऐड करो, देखो कितना मिल रहा है। हाउ मच इज करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी 80,000 प्लस 1,20,000 इज 2 लाख, 2,40,000, 3,00,000, 3,50,000। आर एवरी वन गेटिंग द सेम आंसर। सो हमने करंट असेट्स पहले लिखा, उसका टोटल फाइंड आउट किया, फिर हमने करंट लाइबिलिटी लिखा, उसका टोटल फाइंड आउट किया। सो नाउ वी कैन सब फाइंड आउट द करंट रेशो। करंट रेशो इज वॉट, करंट रेशो इज इक्वल टू करंट असेट डिवाइड बाय करंट लाइबिलिटी। यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर्मूलास। तो करंट असेट इज 5 लाख, करंट लाइबिलिटी इज 3,50,000। जस्ट डिवाइड एंड फाइंड आउट हाउ मच इज द करंट रेशो। 5 लाख को डिवाइड करो 3,50,000 में, मतलब करंट असेट हमारे पास 5 लाख है और करंट लाइबिलिटी हमारे पास 3,50,000 है। सो यू गेट द आंसर 1.428। सो इसको हम लोग 8 है, मतलब मोर देन 5 है, 2 को हम 3 कर देंगे। इस टू 1 हमें खुद से लिखना है, मतलब अगर करंट लाइबिलिटी 1 है तो करंट असेट इज 1.43 टाइम्स मोर देन द करंट लाइबिलिटी। सो दिस इज द करंट रेशो, इट इज 1.43:1, which is closer to the standard ratio, which is 2:1. Normally, क्या preferable है कि current asset double रहे current liability का, तो ये double तो नहीं है, but it is very close to double, 1.43 बहुत ही nearer है। So, this is 1.43:1 is our current ratio. Current ratio के बाद हमें क्या find out करने बोला है,
acid test or liquid ratio. Acid test is also called quick ratio. So they have written here acid test या quick ratio find out करना है. इसका formula क्या है? इसका formula है quick assets divide by quick liabilities. Quick assets divide by quick liabilities. This is the formula. Now, quick asset matlab kya? What is quick assets? Let us see what is quick assets. Quick assets is equal to current asset में हम quick asset के लिए क्या minus करते हैं? Non quick asset. तो non quick asset क्या है हमारे question में? हमारे पास तीन current asset है, stock, trade receivable, that is debtor bill receivable and cash balance. So which is the non quick asset here? कौन से asset को हम easily cash में convert नहीं कर सकते? It is stock. जब हम लोग stock को minus करेंगे तब हमें quick asset मिल जाएगा, because stock is a non quick asset. So current asset, which is how much is the total of current asset? 5 lakh. तो ये 5 लाख में से जब हम माइनस करेंगे स्टॉक का 2 लाख, तो हमें मिलेगा क्विक असेट. एंड क्विक असेट इज हाउ मच? क्विक असेट इज थ्री लाख्स. 5 लाख माइनस 2 लाख. नाउ लेट अस फाइंड आउट क्विक लाइबिलिटीज फाइंड आउट करते हैं. क्विक लाइबिलिटीज में हम क्या करते हैं? फ्रॉम द करंट लाइबिलिटी देर इज ओनली वन नॉन क्विक लाइबिलिटी, ओनली वन नॉन क्विक लाइबिलिटी विच इज बैंक ओवर ड्राफ्ट. सो वॉट वी विल डू, करंट लाइबिलिटी कितना मिला हमें? 3,50,000. करंट लाइबिलिटीज 3,50,000, उसमें से माइनस करेंगे हाउ मच इज बैंक ओवरड्राफ्ट? इट इज 50,000. सो हाउ मच इज करंट लाइबिलिटी वी आर गेटिंग? करंट लाइबिलिटी में से, करंट लाइबिलिटी 3,50,000, उसमें से बैंक ओवरड्राफ्ट इज 50,000. जब माइनस करेंगे तो क्विक लाइबिलिटी हमें मिलेगा 3 lakhs. Quick liability is also equal to quick asset, that is 3 lakh. Now we can substitute our ratio, acid test or quick ratio is what? The formula is quick asset divide by quick liabilities. सो हम लोग को दोनों का आंसर मिला है. हाउ मच इज क्विक असेट? क्विक असेट इज 3 लाख. क्विक लाइबिलिटी इज ऑल्सो 3 लाख्स. तो आंसर क्या आएगा दोनों को डिवाइड करने से? आंसर आएगा 1. लेकिन हम लोग प्योर रेशियो में इस टू 1 ऐड करते हैं, मतलब लाइबिलिटी, क्विक लाइबिलिटी इफ इट इज 1, क्विक असेट इज ऑल्सो 1. न्यूमरेटर अगर, डिनोमिनेटर अगर 1 है तो न्यूमरेटर भी 1 है, बिकॉज दोनों का अमाउंट सेम है, 1:1. एंड एज पर द स्टैंडर्ड क्विक रेशियो इट इज ऑल्सो 1:1, एंड वी गॉट द आंसर ऑल्सो 1:1. सो वी आर exactly equal to standard ratio, ideal ratio. जितना ideal quick asset and quick liability होना चाहिए, that we also are having the same. Quick asset is equal to quick liability, and that is the ideal ratio. It is the as it should be. So 1:1. Next, what they have asked? Next they have asked stock. क्या find out करनी बोला है question में? स्टॉक टू वर्किंग कैपिटल रेशो हमें फाइंड करना है. स्टॉक टू वर्किंग कैपिटल रेशो, स्टॉक टू
working capital ratio. Third one, stock to working capital ratio. So उसका formula है stock divide by working capital. Stock divide by working capital into 100. So this is a percentage ratio. So इसको multiply करना है into 100. Stock to working capital into 100. So now what we will, हम ये ratio से हमें पता चलेगा हमारे working capital में what is the proportion of stock in the working capital. So हमारे working capital में कितना stock included है, that we will come to know with this ratio. So what we will do, इसका formula क्या है, हमने लिख लिया stock upon working capital into 100. Now stock तो directly question में दिया हुआ है 2 lakh, but working capital हमारे पास नहीं है. तो working capital के लिए there is a formula. What is the formula to calculate working capital? Can anyone tell me working capital कैसे मिलता है? What is the formula to calculate working capital? Working capital is equal to current asset minus current liability. Current liabilities. और हमें current asset भी पता है और हमें करंट लाइबिलिटी भी पता है. तो करंट असेट इज हाउ मच, करंट असेट इज 5 lakh एंड करंट लाइबिलिटी इज 3,50,000. सो हम लोग लिखेंगे 3,50,000, सॉरी हाउ मच इज करंट असेट, इट इज 5 lakh. करंट असेट इज 5 lakh एंड करंट लाइबिलिटी इज 3,50,000. So how much will be the working capital? Working capital कितना रहेगा? 1,50,000. Now what is the stock? Stock का value क्या है? Stock is 2 lakh. So 2 lakh divide by 1,50,000 into 100. 2 lakh into 2 lakh divide by 1,50,000. So into 100. How much are you getting? इसको divide करो, देखो कितना percent आ रहा है answer. What percentage are you getting? So just give the answer, 2 lakh divide by 1,50,000 into 100. So we are getting 133.33%. सो मैंने इसको राउंड ऑफ किया, तुमको लिखना है तो ऐसे भी लिख सकते हो 133.33%. मतलब जो स्टॉक है इट इज वर्किंग कैपिटल का 133.33%. but it is always said that stock to working capital should be lower than 100%. Stock to working capital हमेशा क्या होना चाहिए, 100 से कम होना चाहिए, 100% से कम होना चाहिए. पर यहाँ तो ये 100% से ज्यादा है. स्टॉक इज मोर देन द वर्किंग कैपिटल. नॉर्मली इट इज सेड दैट द स्टॉक व्हाट वी सेल इन द बिजनेस, अवर गुड्स शुड बी एट द ऑप्टिमम लेवल. ज्यादा रहेगा तो भी प्रॉब्लम है, कम रहेगा तो भी प्रॉब्लम है. इट शुड बी एट द ऑप्टिमम, प्रॉपर स्टॉक हमारे पास होना चाहिए. एंड इट इज ऑल्सो सेड
स्टॉक टू वर्किंग कैपिटल रेशियो हमेशा 100% से लोअर होना चाहिए, बट हियर इट इज मोर देन 100%, सो दिस इज नॉट द आइडियल रेशियो. This is more than the 100% and it is said 100% से कम होना चाहिए stock to working capital. Now we can see that the stock proportion is very high in the working capital. Stock proportion is higher in the working capital. So this is done. ये सम भी हो गया, हमें ये तीन चीज find out करने बोला था. What we had to find out? We had to find out current ratio, quick ratio and stock to working capital ratio. This sum is also done. Now we will do our next sum. Calculate proprietary ratio, debt equity ratio, capital gearing ratio from the following information. So now let us read the question. Solution. Question read करते हैं. हमें क्या find out करना है? Proprietary ratio. We need to find out debt equity ratio and capital gearing ratio. So what is given? 10% debentures, 10% debentures, 2 lakh, which is borrowed fund, equity share capital, 3 lakhs, 6% preference share capital, 2 lakh, general reserve is a reserve, 2 lakh, and total asset, which is fixed asset plus current asset, is 12 lakh. सबसे पहले let us find out proprietary ratio मतलब it shows that how much percent of the proprietor's fund has been invested in the total asset. हमें ये रेशो से पता चलेगा कि हमारा जो प्रोप्राइटर्स फंड है उसका वो कितना टोटल असेट खरीदने के पीछे यूज हुआ है. हमारा दैट इज प्रोप्राइट. दिस रेशियो विल हेल्प अस टू फाइंड आउट दैट हाउ मच परसेंट ऑफ द प्रोप्राइटर्स फंड इज यूज्ड फॉर टोटल असेट, फॉर इन्वेस्टिंग इन टोटल असेट. This we will understand with proprietary ratio. Now what is the formula of proprietary ratio? It is owner's fund. Proprietary ratio matlab owner's fund. Who is the proprietor in the company? Owner. Owners ko proprietors bolte. And who are the owners? Shareholders. So owner's fund bolo ya shareholders fund bolo, ek hi baat hai. Divide by क्या? टोटल असेट. नाउ टोटल असेट मतलब क्या? फिक्स असेट प्लस करंट असेट, या तो क्या कैपिटल एम्प्लॉयड, बिकॉज टोटल असेट इज इक्वल टू टोटल लाइबिलिटी. तो या तो कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या आता है? शेयर होल्डर फंड प्लस बोरोड फंड प्लस करंट लाइबिलिटी करेंगे तो टोटल लाइबिलिटी मिलेगा. टोटल असेट या बोलो या टोटल लाइबिलिटी, दोनों सेम रहता है. तो ओनर्स फंड अपॉन टोटल असेट और टोटल लाइबिलिटी, वॉट एवर यू से टोटल, बिकॉज टोटल असेट इज ऑलवेज इक्वल टू टोटल लाइबिलिटी. सो आप टोटल असेट का या बोलो या टोटल लाइबिलिटी बोलो, दोनों का अमाउंट तो सेम रहता है, बिकॉज बैलेंस शीट में टोटल असेट इज इक्वल टू टोटल लाइबिलिटी. और ये परसेंटेज में दिखा सकते हैं. सो इनटू 100. नाउ दिस इज द रेशियो. अब इसको सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा. सब्स्टिट्यूट करने के लिए टोटल असेट तो दिया हुआ है, ओनर्स फंड हमें निकालना पड़ेगा.
ओनर्स फंड मतलब शेयर होल्डर्स फंड हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा. व्हाट इज शेयर होल्डर्स फंड? शेयर होल्डर्स फंड ओनर्स फंड में शेयर कैपिटल आता है. शेयर कैपिटल इज इक्विटी शेयर कैपिटल. शेयर कैपिटल कैसे मिलता है? इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल. प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी है क्वेश्चन में. प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स एंड सरप्लस. तो रिजर्व्स एंड सरप्लस में हमारे पास क्या है? सिर्फ जनरल रिजर्व है. तो ये इसमें से हम क्या करते हैं, ये प्रॉफिट ऐड करके लॉसेस माइनस करते हैं. लॉसेस के लिए हमें फिक्टिशियस असेट चाहिए, पर ये क्वेश्चन में कोई फिक्टिशियस असेट नहीं दिया. अगर फिक्टिशियस असेट दिया रहता तो उसको माइनस करते. तो अब यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करते हैं. व्हाट वी हैव, इक्विटी शेयर कैपिटल इज हाउ मच? इक्विटी शेयर कैपिटल इज 3 लाख. 30 लाख लिख लिया मैंने. 3 लाख प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इज 2 लाख. फिर प्लस करते रिजर्व्स. रिजर्व है जनरल रिजर्व, वो भी 2 लाख है. तो ये सबको ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा हमारा ओनर्स फंड, मतलब ओनर का कितना पैसा बिजनेस में लगा हुआ है, विच इज कमिंग टू हाउ मच? 7 लाख. नाउ टोटल असेट इज गिवन इन द क्वेश्चन. नाउ व्हाट वी कैन डू, वी कैन सब्स्टिट्यूट विद आवर आंसर. तो यहाँ पे कितना है ओनर्स फंड? ओनर्स फंड फॉर्मूला ऑलरेडी लिखा है ना. फॉर्मूला क्या है? ओनर्स फंड डिवाइड बाय टोटल असेट इनटू 100. सो ओनर्स फंड हमें अभी मिला. ओनर्स फंड इज 7 लाख डिवाइड बाय टोटल असेट ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन 12 लाख इनटू 100. सी हाउ मच परसेंटेज यू आर गेटिंग फॉर प्रोप्राइटर्स फंड. प्रोप्राइटर्स फंड का क्या परसेंटेज मिल रहा है जरा देखो. प्रोप्राइटर्स फंड का क्या परसेंटेज मिल रहा है? सो व्हाट आंसर यू आर गेटिंग, गिव द आंसर. 7 लाख डिवाइड बाय 12 लाख into 100, which is 58.33%. 58.33%. 58.33%. और आइडियल है 65. बोलते हैं क्लोज टू 65 होना चाहिए. तो ये 58.33% तो क्लोज टू 65% है. बोलते हैं नॉर्मली प्रोप्राइटर्स फंड विच इज इन्वेस्टेड इन टोटल असेट शुड बी क्लोज टू 65%. सो दिस इज 58.33 इज क्लोज टू 65%. सो विद दिस वन इज डन. नाउ और क्या पूछा है प्रोप्राइटर रेशियो के बाद? दे हैव आस्क्ड डेब्ट इक्विटी रेशियो. मतलब दे वांट टू नो कि हाउ मच इज द, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन डेब्ट एंड इक्विटी. इसका फॉर्मूला हम लोग बोलते हैं डेब्ट अपॉन इक्विटी. या तो इसको बोल सकते हैं डेब्ट मतलब क्या, डेब्ट मतलब बोरोड फंड. डेब्ट मतलब बोरोड फंड एंड इक्विटी मतलब ओनर्स फंड. इक्विटी मींस ओनर्स फंड. तो
दिस इज द फॉर्मूला. सो यहाँ पे बोरोड फंड क्या है हमारे पास, वॉट इज द बोरोड फंड, वी हैव ओनली डिबेंचर्स. सो यहाँ पे चे तो वी कैन राइट बोरोड फंड में, बोरोड फंड में वॉट वी हैव, बोरोड फंड में वी हैव 10% डिबेंचर्स. और उसका अमाउंट क्या है, उसका अमाउंट है ₹2 lakh. नाउ ओनर्स फंड तो हमने ऑलरेडी फाइंड करके रखा है 7 lakh. नाउ वी कैन सब्स्टिट्यूट अवर आंसर डेप्ट अपॉन इक्विटी. फॉर्मूला क्या है, डेप्ट अपॉन इक्विटी. सो डेप्ट हमारा, डेप्ट मतलब बोरोड फंड, डेप्ट कितना है 2 lakh है, इक्विटी कितना है 7 lakh है. तो जरा इसका फॉर्म, जरा इसको डिवाइड करके देखो हाउ मच आंसर यू आर गेटिंग. 2 lakh डिवाइड बाई 7 lakh विच इज इक्वल टू 0.285. 285 है तो 5 है तो इसको 9 कर सकते हैं. इस टू वन हमें खुद से लिखना है बिकॉज दिस इज अ प्योर रेशो. तो हम लोग इस टू वन कंपेयर करते वक्त अगर जिसको कंपेयर किया वो 0.29 है तो दूसरा 1 है. तो इसका मीनिंग क्या है, द आइडियल रेशो ऑफ डेप्ट इक्विटी इज 2:1. हमने कल डिस्कस किया था कि अगर इक्विटी 1 है तो डेप्ट उसका डबल रहना चाहिए. तो हम बोलते हैं इट इज अ आइडियल रेशो. यहाँ पे देखा जाए तो इक्विटी से डेप्ट बहुत ज्यादा कम है. अगर इक्विटी 7 lakh है तो डेप्ट ओनली 2 lakh है. तो दिस कंपनी इज एक्चुअली फंडेड बाय इक्विटी. यहाँ पे ओनर ज्यादा है और हमने बोरो कम किया है. नॉर्मली हम जितना ओनर्स है उससे डबल बोरोइंग कर सकते हैं बिकॉज बोरो करते हैं तो सिर्फ इंटरेस्ट पे करना, और वो इंटरेस्ट का पैसा यूज करके हम क्या कर सकते हैं, वो इंटरेस्ट के पैसे को यूज करके हम प्रॉफिट इंक्रीज कर सकते हैं. तो हमें देना तो सिर्फ इंटरेस्ट है, बाकी वो पैसे को हम अच्छे से यूज करके ओनर्स का प्रॉफिट इंक्रीज कर सकते हैं. बट यहाँ पे देखा जाए तो बोरोड फंड बहुत कम है. सो इट इज लोअर गियरिंग अगर देखा जाए तो, बिकॉज यहाँ पे बोरोड फंड इज वेरी लेस एज कंपेयर टू इक्विटी फंड. सो नाउ ये तो हो गया. इसके बाद एक और चीज फाइंड आउट करने बोला है, दैट इज कैपिटल गियरिंग रेशो. कैपिटल गियरिंग रेशो, तो कैपिटल गियरिंग रेशो का फॉर्मूला क्या है, हमने अभी डिस्कस किया. इट इज बोरोड फंड, बोरोड फंड, वन मिनट, बोरोड फंड प्लस, बोरोड फंड प्लस इक्विटी, सॉरी मतलब फिक्स इनकम किधर मिलता है, बोरोड फंड में फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता है और प्रेफरेंस शेयर में फिक्स्ड डिविडेंड, डिवाइड बाय इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स. ऐसे भी बोल सकते हैं या तो हम बोल सकते हैं, क्योंकि देखो ओनर्स फंड में इक्विटी शेयर होता है, प्रेफरेंस शेयर होता है और रिजर्व्स होता है, पर हमें चाहिए इक्विटी एंड रिजर्व. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ओनर्स फंड, क्योंकि ओनर्स फंड हमें पता है, माइनस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल. This also we can read the formula like this also. तो यहाँ पे borrowed fund हमें पता है, preference share हमें पता है, equity fund, owners fund पता है हमें, owners fund is how much 7 lakh, और preference share भी पता है question में 2 lakh है. So let us substitute our formula. Borrowed fund कितना है, borrowed fund में debenture है, borrowed fund में debenture है and it is 2 lakh. तो मैंने लिखा बोरोड फंड इज 2 lakh, या तो इफ यू वॉन्ट आई विल राइट अगेन,
बोरोड फंड में क्या है, डिबेंचर्स है, डिबेंचर्स है एंड डिबेंचर का वैल्यू है 2 लाख। फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दिया है क्वेश्चन में, दिस इज ऑल्सो 2 लाख। एंड ओनर्स फंड हमने अभी फाइंड आउट किया, ओनर्स फंड इज इक्वल टू हाउ मच, हमने अभी फाइंड आउट किया ओनर्स फंड 7 लाख। तो अभी हम लोग फॉर्मूला सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, बोरोड फंड इज 2 लाख एंड प्लस क्या करना है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल ऑल्सो इज 2 लाख डिवाइड बाय क्या, ओनर्स फंड 7 लाख है और उसमें से माइनस करना है प्रेफरेंस शेयर, क्योंकि वो तो फिक्स्ड इनकम बेरिंग है, उसको ऊपर लिखा है, तो वी विल राइट माइनस 2 लाख विच इज प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। तो क्या आंसर आ रहा है, 4 लाख डिवाइड बाई 7 लाख माइनस 2 लाख इज हाउ मच, 5 लाख। इसका क्या आंसर आता है डिवाइड करने पे, देखो 4 लाख डिवाइड बाई 4 लाख डिवाइड बाई 5 लाख यू आर गेटिंग 0.8:1। इसको हम लोग 100% में भी दिखा सकते हैं, कैपिटल गियरिंग रेशियो को वी कैन शो इन परसेंटेज ऑल्सो, और बट यहाँ पे अब हम इसको परसेंटेज में भी बता सकते हैं या ऐसे भी बता सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो ये देखो यहाँ पे बता रहे हैं कि फिक्स्ड इनकम एंड नॉन फिक्स्ड इनकम बेरिंग, फिक्स्ड इनकम कहाँ से मिलता है, जब हम बोरो करते हैं तो उसके ऊपर फिक्स्ड इंटरेस्ट देते हैं, जब प्रेफरेंस शेयर इशू करते हैं तो उसके ऊपर फिक्स डिविडेंड देते हैं, लाइक इट इज गिवन 6% इज द रेट ऑफ डिविडेंड ऑन प्रेफरेंस शेयर एंड 10% इज द बोरोड फंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ये फिक्स है, पर इक्विटी शेयर में डिविडेंड फिक्स नहीं होता, तो हम लोग क्या करते हैं, बोरोड फंड प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एंड यहाँ पे ओनर फंड से प्रेफरेंस शेयर निकाल देते, या तो हम बोल सकते इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स, बिकॉज हम प्रेफरेंस शेयर को माइनस करते हैं। सो दिस इज द विद दिस दिस सम इज ऑल्सो डन। थैंक यू एवरीवन।